नमस्कार ओडिशावासी मु पल्लीश्री शनिराज नेचुरल मेडिसिन चैनल को आपण मानकु स्वागत। आंतरिक ज्वर प्रतिकार जानतु सिंगड़ाहार पत्र पान पत्र घरोई उपचार विषय रे। आग काल रे जेतेबेले मेडिसिन व्यवहार होई नथिला सेही समय वैद्य माने प्रकृतिर नियम अनुसार केउ रोग पई केउ वृक्षर पत्र चेर छाली फूल फल चिनी व्यवहार करी औषध आकार लोक मानकर रोग को चिनी से अनुसार प्राकृतिक चिकित्सा करुथिले। आपण माने भाबंतु आम पूर्वपुरुष माने केते ज्ञानी थिले, सेमानकर स्मरण शक्ति केते प्रखर थिला, जाहाकू आधार करी वर्तमान रो मेडिसिन रे बटिका टनिंग तयारी करूछे। सेतेबेले सेमाने कोनोसी मेडिकल रो पाठ पढ़ी डिग्री हासिल करि नथिले, सुधा सेही प्राकृतिक औषध को विनियोग करी लोकमानकू सुस्थ करि पारुथिले। एमिति कोनोसी रोग नाही जहा प्राकृतिक चिकित्सा द्वारा उपशम करा जाय न पारे। आमे मेडिसिन खाइले कोन संपूर्ण सुस्थ होई पारुछे, तेनु प्रकृति उपरे भरोसा विश्वास रखंतु, खूब कम खर्च रे सुस्थ होई पारिबे। वर्तमान वैज्ञानिक माने गवेषणा करी जानि पारुछंती जे प्रकृतिर रोगर निराकरण अति सहज रे होई पारुछि। सेही परी सिंगड़ाहार पत्र पान पत्र एक उपकारी पत्र। एही पत्र जहा ठंडा काश कफ ज्वर को आरोग्य पई घरोई उपचार भाबे व्यवहार करा जाय थाए। आम बाड़ी बगीचा रे एमिति अनेक उपकारी गछ अछि जहा औषधीय गुण रे भरपूर, ताहा आमे चिन्हि पारु नाहु। जहा को जेतेबेले ठंडा हेउथाउ ना काहेकि छोट शिशु ठारू आरंभ करी वयस्क मानक पर्यंत समस्त ठंडार शिकार होइथांती। ठंडा अधिक होई न छाडिले ताहा ज्वर रे परिणत होइथाए। ज्वर मेडिसिन खाया परे छाडी जाय थाए, किंतु सेही ज्वर मध्य भितरे रही आउ किछि दिन परे पुणी बारंबार ज्वर होइथाए, जहा आंतरिक ज्वर रूप नै थाए। एही आंतरिक ज्वर अधिक शिशु मानक ठारे देखा जाय। एही ज्वर शिशु भितरे रहिले शिशु माने चिड़चिड़ा होइथांती, किछि खाइबाकू इच्छा प्रकाश करिनथांती, खाली कांदंती। एही आंतरिक ज्वर मध्य भल नहले ताहा पिहुळार रूप निहे, जहा फलरे शिशुटे थरी थाए, हाथ गोड़ नाठी करि थाए, जीभरू लाळ मध्य बाहरी थाए, आखि मटमट करी अनै थाए। एही सबु लक्षण शिशुटारे देखा देले एहार समाधान पई जानिबा घरोई उपचार माध्यम रे प्रस्तुति प्रणाली। प्रथमे 4 रु 5 सिंगड़ाहार पत्र नबा। एही पत्र रे 5 गोलमरिच गोटिए पान पत्र मिसई बाटी देबा। तापरे सेही बटाकू चिपुड़ी रस बाहर करी सेथिरे अल्प महू मिसई शिशुटीकू 1 चामच पीबाकू देबे। एमिति भाबरे दिनकू 2 थर देबे। सकाळे खाली पेटरे 1 चामच, संध्यारे 1 चामच सेवन करिबाकू देबे। एही सिंगड़ाहार पत्र बहुत पिता अटे, तेणु सेथिरे महू मिसा जाय थाए। एमिति भाबरे 3 दिन शिशुटीकी पीबाकू देले आंतरिक ज्वर भल हेबा सह पिहुळा मध्ये भल होई थाए। जदि एही सिंगड़ाहार पत्र पान पत्र को मिसई ठीक समय शिशुटीकी देबे ताहाले शिशुटी निश्चय सुस्थ होई पारिबो, ठंडा ज्वर ठारू अति सहज रे दूरेई पारिबो। सेही भली वयस्क मानकू आंतरिक ज्वर हले सेही प्रकार रे सिंगड़ाहार पत्र पान पत्र गोलमरिच को मिसई सेवन करिबाकू देबे। एमिति भाबरे घरोई चिकित्सा करी आंतरिक ज्वर ठारू दूरेई आरोग्य हुंतु।